नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल कान्हा रिपेयर में। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे दोस्तों, सीलिंग फैन का आवाज करना, सीलिंग फैन झटके के साथ चलना, या आपका जो सीलिंग फैन है वो कम स्पीड में चलता है। इस तरीके से अगर सीलिंग फैन में दिक्कत है तो उसे हम घर बैठे किस तरीके से ठीक कर सकते हैं दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा सीलिंग फैन को चला के कि उसमें किस तरीके से आवाज आता है, किस तरीके से झटके के साथ चलता है, या आपके सीलिंग फैन का स्पीड कम हो चुका है तो उसे हम किस तरीके से ठीक कर सकते हैं, आज की इस वीडियो में जानेंगे। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल में पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। इसी तरीके के नए नए वीडियो हम लाते रहते हैं, जो कि आप सब्सक्राइब करेंगे, बेल आइकन को प्रेस करेंगे तो सबसे पहले आपको वो वीडियो मिल जाएगा। तो दोस्तों चलिए देखते हैं। तो देख सकते हैं दोस्तों, ये जो हमारा सीलिंग फैन है, ये जो है झटका दे रहे हैं। मैं इसे अभी ऑन करके आपको दिखाता हूँ। तो देखिए इस तरीके से आवाज करता है। इस तरीके से आवाज देखने को आपको मिलेगा, और इसमें बीच बीच में कट का आवाज आता है, झटका आता है। इस तरीके से अगर आपके पंखा में भी प्रॉब्लम हो तो आप इसे किस तरीके से ठीक कर सकते हैं, आज की इस वीडियो में जानेंगे। तो चलिए दोस्तों, इसे हम अभी बंद कर लेते हैं और उसके बाद फिर मैं आपको इसे नीचे उतार के दिखाता हूँ कि इस पंखे में क्या प्रॉब्लम है, जिसके वजह से ये पंखा जो है आवाज कर रहा है, कट कट का आवाज आ रहा है, झटके के साथ चल रहा है। तो ये पंखा को मैं नीचे उतार लेता हूँ। ये फैन हम निकाल लिए हैं और इसे अभी खोल के देखते हैं कि इसमें क्या प्रॉब्लम है, उसके वजह से जो कि बहुत ज़्यादा आवाज़ कर रहा है। तो ये हम सबसे पहले खोल लेंगे। ये जो बेरिंग है, इसे आप इस तरीके से घुमा के देखिए। देखिए इसमें आवाज़ नहीं आ रहा है। हमको इस तरीके से घुमा के देखना है। हमको ये बेरिंग निकालने का भी ज़रूरत नहीं है, और यहीं से हम इसमें डाल सकते हैं। आयलिंग को तो यहाँ से कर सकते हैं, लेकिन जो ये नीचे वाला भाग होता है उसमें हम नहीं डाल सकते, क्योंकि यहाँ से ये पैक रहता है। तो हमको ये जो जाम है, ये आवाज़ कर रहा है, ये देखिए अटक रहा है, अटक अटक के ये जो बेरिंग है वो घूम रहा है। ये देखिए ये रुक जाता है, ताकत लगाना पड़ रहा है। तो यही जो है आवाज़ करने का कारण होता है, ये दोनों बेरिंग का होता है। एक ये बेरिंग होता है और एक ये बेरिंग होता है। तो ये दोनों बेरिंग की वजह से ही हमारा जो पंखा है वो आवाज़ करता है। तो ये बेरिंग में हम थोड़ा सा ऑयल डालेंगे जिससे कि ये फ्री हो जाए। इसी प्रकार से हमको ये सामने वाले बेरिंग में यहाँ हमको ऑयल डाल के इसको फ्री करना है। उसके बाद फिर हम आपको इसको टेस्ट करके दिखाएंगे। स्पीड का दिक्कत होता है दोस्तों, अगर आपके पंखे अच्छे से वर्क नहीं कर रहा है, अच्छे से स्पीड नहीं दे रहा है, तो ये होता है आपका कैपेसिटर का। कि ये कितना का लगा है, 315 का इसमें कैपेसिटर लगा है। तो ये कैपेसिटर आप मार्केट से लाके लगा सकते हैं,
नया कैपेसिटर लगाएंगे तो आपका जो पंखा स्लो चल रहा है वो स्पीड बढ़ जाएगा। तो इनका भी होता है, और इनको मैं आपको टेस्ट भी करके दिखाऊंगा कि इसे आप किस तरीके से टेस्ट करके पता कर सकते हैं कि ये आपका कंडेंसर सही है या कमज़ोर हो चुका है आपका कैपेसिटर, वो आप इसे चेक कर सकते हैं। तो चलिए मैं इसे अभी आपको चेक करके दिखा देता हूँ कि ये हमारा जो कंडेंसर है वो सही है या नहीं। तो ये हमारा कंडेंसर सही है दोस्तों, हमारा स्पीड तो ठीक था, लेकिन ये जो है आवाज़ कर रहा था। तो ये हम चेक करके अभी आपको दिखा देते हैं। तो देखिए ये जो बोर्ड है इसमें हमको इनके दोनों पॉइंट को इसमें लगाना है इस तरीके से, वो थोड़ा सा देर तक के रखना है और इसे हमको शॉर्ट करना है। तो देखिए इसमें आवाज़ है, एक बार और आपको दिखा देता हूँ। देखिए मैं आपको स्पष्ट दिखाता हूँ, ये देखिए। इसी तरीके से आप अपना कैपेसिटर को चेक कर सकते हैं कि ये सही है या नहीं। इसमें अगर अच्छे से आवाज़ आ रहा है तब तो ये सही है, अब इसमें एक हल्का आवाज़ आ रहा है तब समझ जाइए कि आपका कैपेसिटर है वो कमज़ोर हो चुका है। तो आप एक नया कैपेसिटर इसमें लगा सकते हैं। तो यहाँ हमारा कैपेसिटर तो ठीक है, तो हम यहाँ से क्या करेंगे, यहाँ दोनों बेरिंग में ऑयल डालेंगे दोस्तों। तो हम एक पुराना ऑयल ले लिए हैं दोस्तों, जो बाइक में यूज करते हैं और सर्विसिंग के बाद जो ऑयल निकल जाता है वही ऑयल का हम यहाँ यूज कर रहे हैं इसमें। तो हमको इसमें डालना है बेरिंग में अच्छे से। इस तरीके से डाल देंगे। उसके बाद इसको हम इस तरीके से राउंड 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 घुमाना है जिससे कि ये अच्छे से चले जाए ऑयल जो है। ये देखिए इस तरीके से आप घुमा सकते हैं और इसे चेक कीजिए कि ये अच्छे से घूम रही है। देखिए अभी भी अटक रहा है। और आपको ज़्यादा परेशानी लगता है इसमें बेरिंग में कि आपका ज़्यादा जाम है अगर बेरिंग, तो आप इसे चेंज भी कर सकते हैं। ये बेरिंग को चेंज कर लीजिए, आपका सॉल्यूशन हो जाएगा। और ये हमारा कुछ हल्का जाम है तो हम यहाँ से इसे इस तरीके से घुमा घुमा के इसे फ्री कर लेंगे। ये देखिए अब ठीक घूम रहा है, अब ये जो है फ्री हो चुका है। ये देखिए इस तरीके से आप थोड़ी देर कीजिए जिससे कि ये फ्री हो जाएगा, और ये ऑयल जाने के बाद ऐसे भी ये फ्री हो जाता है। तो ये हो गया। अब इसमें हमारा जो प्रॉब्लम नहीं है दोस्तों, लेकिन हम यहाँ भी ऑयल डाल देते हैं जिससे कि ये और थोड़ा बहुत अगर जाम भी होगा तो ये भी फ्री हो जाएगा। और इनको तो आप बिना खोले पंखे को आप डाल सकते हैं यहाँ से ऑयल। इस तरीके से आपको ज़्यादा भी ऑयल नहीं डालना है क्योंकि यहाँ वाइंडिंग होता है तो वाइंडिंग में आ जाएगा, इसीलिए हमको ज़्यादा भी नहीं डालना रहता है इसमें। और इसको इस तरीके से हम घुमा देंगे जिससे कि ऑयल सभी तरफ अच्छे से फैल जाए। इस तरीके से करोगे तो ये आपका जो ऑयल है वो अच्छे से चला जाएगा। तो ये जो है हमारा हो चुका है दोस्तों, दोनों में हम ऑयल डाल दिए हैं। अब इसे आपको फिट करके दिखाते हैं, उसके बाद ये पंखे को आपको चला के दिखाएंगे कि अब इसमें कोई आवाज़ है या नहीं है वो देखेंगे दोस्तों। तो चलिए इसे हम अब फिट कर लेते हैं। तो ये डाल देना है हमको स्प्रिंग को, और इसको हमको इस तरीके से सेट करना है। इसमें से छेद को हमको मिला लेना है।
इस तरीके से। और उसके बाद इसे हमको टाइट कर लेना है। तो सभी तरफ कोई एक समान हमको टाइट करना है दोस्तों, जिससे कि ये एक समान सभी तरफ बैठे। अब इसे इस तरीके से घुमा के देखना है आपको। देखिए ये अच्छे से घूम रहा है। आराम से ये घूम रहे हैं, उसके बाद ये रुक रहे हैं। तो ये बिल्कुल फ्री है दोस्तों, ये आप चेक कर सकते हैं इस तरीके से। ये देखिए, अब इसमें हम लगाते हैं कंडेंसर और इसे आपको अभी टेस्ट करके दिखाते हैं। तो इसको हम इस तरीके से लगा लेंगे। इसके बाद फिर यहाँ से जो वायर हमने अंदर डाले थे उसे पहले तो इधर से निकाल लेते हैं, ये जो हमारा 3 पॉइंट है उसे। फिर यहाँ से हम बारी बारी से इसे खींच लेंगे। इस तरीके से आप घर पर ही रिपेयर कर सकते हैं, आपको कहीं ले जाने का ज़रूरत नहीं है। इस तरीके के अगर आपके पंखे में आवाज़ है तो आप खुद से रिपेयर कर सकते हैं। देखिए इस तरीके से। और यहाँ हम लगा देंगे कैपेसिटर को। पंखा का अब करेंगे दोस्तों कनेक्शन। तो देखिए हमारे पंखे से 3 पॉइंट निकला हुआ है, उसमें से एक रेड वायर के साथ इस तरीके से हमको जोड़ना है। देखिए कैपेसिटर का एक बार जोड़ देंगे। इसी तरीके से हमको ब्लैक के साथ एक कैपेसिटर का जोड़ना है। देखिए इस तरीके से हम जोड़ लेंगे। और ये जो है हमारा इसमें आएगा ये। उसके बाद में हमको ब्लैक वाले वायर को यहाँ जोड़ देना है और ये जो हमारा पीला वायर है वो यहाँ आ जाएगा। तो देखिए इस तरीके ये हमने टाइट कर लिया दोस्तों। और ये जो स्क्रू है इसमें का वो मिल नहीं रहा है हमको, तो हम यहाँ ही ये कनेक्ट होगा इस तरीके से। और यहाँ से हमारा 2 पॉइंट निकलता है, एक न्यूट्रल का और एक फेस का। तो देखिए दोस्तों ये जो पंखा है उसे हमने सेट कर लिए हैं ऊपर में और इसका कनेक्शन कर लिए हैं। इसको हम आपको ऑन करके दिखाएंगे कि जो प्रॉब्लम था इसमें आवाज़ दे रहे थे पंखा झटका के साथ चलता था, वो प्रॉब्लम इसका सॉल्व हुआ है या नहीं हुआ है। अभी मैं आपको ऑन करके इसको दिखाता हूँ, ये जो पंखा है उसे। तो देख सकते हैं दोस्तों इसमें बिल्कुल भी आवाज़ नहीं है अब, और ये बहुत स्पीड के साथ चल रहा है और बहुत स्मूथ चल रहा है। तो इस तरीके के प्रॉब्लम अगर आपके पंखे में है तो आप इसे घर बैठे ठीक कर सकते हैं। आपको कहीं ले जाने का ज़रूरत नहीं है, आप घर पर ही इसे ठीक कर सकते हैं। देख सकते हैं पंखा बहुत स्मूथ चल रहा है और काफ़ी स्पीड में चल रहा है, पहले से ज़्यादा स्पीड चल रहा है पंखा। इसी तरीके से आप रिपेयर कर सकते हैं। और इसे मैं अभी ऑफ करके दिखाता हूं दोस्तों। ऑफ करने पर ये कितने देर तक का घूमता है, इससे जो है हमारा पंखा पता चलता है कि ये कितने देर तक के घूमता है। जितने ज़्यादा देर तक का ये घूमेगा मतलब आपका जो फैन है वो बिल्कुल स्मूथ है,
फ्री है। तो देख सकते हैं हमने फैन को ऑफ कर दिए हैं और ये काफ़ी समय से घूम रहे हैं। इस तरीके से अगर घूमते हैं, रुकते नहीं हैं जल्दी से, तो आप समझ जाइए कि आपका जो फैन है वो स्मूथ है। देखिए बिल्कुल फ्री है ये फैन जो है, इस तरीके से घूम रहे हैं। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कान्हा रिपेयर को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इसी तरीके के नए नए वीडियो हम लाते रहते हैं। फिर मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।